हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों को कमाल का टोकन शेयर करने वाला हूं दोस्तों। इस टोकन का नाम है मीरा प्रोटोकॉल .org। दोस्तों अगर आप इसमें एक भी टोकन खरीदते हैं आपको इसमें फ्यूचर में विदा बैलेंस देखने मिल जाएगा दोस्तों ये एक टोकन का प्रोजेक्ट है। यहाँ पर आप अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो फिर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन को आधा बटन पर प्रेस करें ताकि मेरे फ्यूचर में हर नई आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। चलो वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया होगा, उसको क्लिक करने के बाद आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा दोस्तों। इधर आप देख इसका नाम है मीरा प्रोटोकॉल .org। यहाँ पर आपको इसका इकोसिस्टम दिया हुआ है, मीरा दिया हुआ है, और यहाँ पर आपको वाइट पेपर दिया हुआ है, FAQ दिया हुआ है और गवर्नेंस भी दिया हुआ है। सबसे पहले मैं आपको इसका वाइट पेपर रीड आउट करवाता हूँ। आपने सिंपली इसके वाइट पेपर पर क्लिक करके तो फिर आपने इसका वाइट पेपर डाउनलोड कर लेना है दोस्तों। इधर आप देख सकते हैं कि डाउनलोड करने के बाद आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा। इधर आप देख सकते हैं कि इसका आपको वाइट पेपर PDF ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको इसका दिया हुआ 14 पेजेस आपको इधर दिखाए हैं। यहाँ पर आपको मीरा वाइट पर दिया हुआ है। यहाँ पर आपको टेबल्स ऑफ कंटेंट दिए हैं, टेबल ऑफ कंटेंट, लीगल डिस्क्लेमर और एब्स्ट्रैक्ट, व्हाट इज मीरा, मीरा प्राइवेसी वॉलेट एप्लीकेशन, व्हाट इज मीरा कोड, स्ट्रक्चर एंड डिज़ाइन, वाई मीरा, मीराज टेक्नोलॉजी, और यहाँ पर आपको अबाउट द मीरा कॉइन दिया, टोकन इकोनॉमिक्स दिया, टैक्स डिस्ट्रीब्यूशन एंड गवर्नेंस, मीरा प्रिंसिपल्स इतना आपको दिए दोस्तों। यहाँ पर आपको सारा इसके वाइट पेपर में सारा कुछ देखने को मिल जाएगा, इसकी सारी इन्फॉर्मेशन इधर मिल जाएगी। लीगल डिस्क्लेमर सबसे पहले आपको इधर दिया हुआ है। यहाँ पर आप इधर देख सकते हैं एब्स्ट्रैक्ट इधर रीड आउट करने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको इसका व्हाट इज मीरा रीड आउट करने को मिल जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मीरा वॉलेट रीड आउट करने को मिल जाती है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं द मीराज कोड, यहाँ पर आप इसकी भी इंफॉर्मेशन दे सकते हैं। यहाँ पर आपको 6 सेकेंड टाइम फ्रेम फॉर चेंजिंग ऑफ कोड, 14,400 कॉम्बिनेशंस फॉर वन स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स एवरी डे। दोस्तों नीचे आने के बाद आपको स्ट्रक्चर एंड डिज़ाइन दिए हैं, यहाँ पर आप इधर देख सकते हैं। यहाँ पर आपको वाई मीरा भी ड्राउ कर सकते हैं। बिल्डिंग डिसेंट्रलाइज्ड प्राइवेसी वॉलेट बाय इंटीग्रेटिंग विद वेब 3.0। यहाँ पर आपको इसकी ये भी देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप मीरा टेक्नोलॉजी देख सकते हैं। यहाँ पर आपको सारा कुछ इसी वाइट पेपर में रीड आउट करने को मिल जाएगा। दोस्तों मैंने आपको इसका वाइट पेपर रीड आउट करवा दिया। अब चलते हैं इसी वेबसाइट पर आने के बाद इधर आपको इसका इकोसिस्टम दिया हुआ है। इधर आपको वाई मीरा दे। सबसे पहले मैं आपको इसका आपको इकोसिस्टम दिखाया था। अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो फिर ये आपको ओपन नहीं होगा क्योंकि ये मीरा वॉलेट है, यहाँ पर आपको नहीं होगा ओपन। यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आप इकोसिस्टम पर क्लिक करते हैं दोस्तों इधर आप देख सकते हैं कि आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा। इधर आप देख इकोसिस्टम इधर आपको दिया हुआ है। यहाँ पर आप अगर नीचे आए तो नीचे जाने के बाद इधर आपको दिया है मीरा वॉलेट। मीरा इज टीम इज मेकिंग अ बिग मूव फॉर इट्स ओन टेक्नोलॉजी which is to recreate the modernity that we have Mira wallet is an Android application। यहाँ पर आपको 6 भी इधर आपको दिया हुआ है। यहाँ पर आप देखें कि यहाँ पर आप इसको जैसे कि आपको करने का दिया हुआ है, यहाँ पर आप दे सकते हैं मीरा स्वैप। इधर आपको इसकी भी इंफॉर्मेशन रीड आउट करने को मिल जाती है। यहाँ पर आपको इधर 6 की उनके पास दिया हुआ है। यहाँ पर आप नीचे आने के बाद इधर आपको सारा कुछ मीरा इकोसिस्टम, अबाउट मीरा और गवर्नेंस, कम्युनिटी, टेक्नोलॉजी। यहाँ पर आपको इसके फॉलोअर्स ऑन फेसबुक, ट्विटर, मीडियम और टेलीग्राम, डिस्कॉर्ड पर आप इसको कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको इसको फॉलो कर लें दोस्तों। यहाँ पर आपको इसके प्रोडक्ट सपोर्ट दिया है और नॉलेज दिए हैं, आप यहाँ पर दे सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर आपको इसका दिया हुआ है डिसेंट्रलाइज्ड प्रोटोकॉल और प्राइवेसी वॉलेट एप्लीकेशन, फेसबुक, ट्विटर, रेडिट और टेलीग्राम। यहाँ पर आप इसको फॉलो कर ले। बाय नाउ आप इसको पैनकेक्सवैप से आप इसको बाय कर सकते हैं। बाय कैसे करेंगे मैं आपको सारा कुछ एंड में बताऊँगा। तो अब मैं आपको बता दूं कि वाई मीरा अगर आप इस पर क्लिक करते हैं दोस्तों इधर आप देख के आपके पास इसका वाई मीरा ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख के वाई मीरा, यहाँ पर आपको देख सकते हैं कि वाई मीरा ये क्यों मीरा है। यहाँ पर आपको इसकी इन्फॉर्मेशन रीड आउट करने को मिल जाती है। यहाँ पर आप नीचे आने के बाद इधर आपको दिया रिक्रिएट एंड इम्प्रूव वॉलेट। दोस्तों इधर आप देखें एक्सटेंशन एंड एप्लीकेशन कोडेड स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बाय मीरा कोड सिक्योर्ड एंड द फ्यूचर ऑफ डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ होल्डिंग फंड। इधर आप नीचे आने के बाद इधर आपको दिया हुआ है वही वाला जो दिया है जो मैंने आपको पहले भी दिखाया था, फॉलोअर्स ऑन, इधर आप दे सकते हैं। और नीचे यहाँ पर आपको बाय नाउ का तरीका दिया है, यहाँ पर आप दे सकते हैं। दोस्तों मैंने आपको ये भी दिखा दिया। अब मैं आपको इसका FAQ यानी कि फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन आपने इस पर क्लिक करना है दोस्तों। फिर आपके पास
पास कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा। इधर आप दे सकें फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन, इधर आपको सारे आंसर इधर आप दे सकते हैं, जौन सा भी क्वेश्चन इनसे पूछना चाहें पूछ सकते हैं। यहाँ पर आप दे सकते हैं व्हाट इज़ मीरा, मीरा क्या है। यहाँ पर आपको इसकी आंसर देखने को मिल जाता है। व्हाट इज़ द पर्पज बिहाइंड मीरा प्रोटोकॉल, यहाँ पर आपको इसका भी आंसर देखने को मिल जाता है। दोस्तों इधर आपको सारा क्वेश्चन आंसर देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको सारे क्वेश्चन आंसर देखने को मिल जाते हैं। आप यहाँ पर सारा कुछ जो पहले भी मैंने आपको दिखाया हुआ वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। दोस्तों मैंने आपको इसका भी बता दिया FAQ, अब गवर्नेंस का बता देता हूँ। आपने सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों आपके पास कुछ इस तरह का इन्वेश होगा। इधर आप देखेगा आपके पास इसका गवर्नेंस ओपन हो जाएगा। टैक्स डिस्ट्रीब्यूशन, इधर आप देखे टू एस्टेब्लिश द ग्रोथ ऑफ मीरा एंड गिव आवर मार्केट steady growth. Mira will have 13% tax on all kinds of transactions, sending tokens from another wallet, buying token, selling token. यहाँ पर आप मार्केटिंग इसकी टैक्स 3%, टीम टैक्स 3% और डेवलपमेंट टैक्स 3%, लिक्विडिटी 4% है। दोस्तों अब नीचे है यहाँ पर आपको इसकी मीरा इस डिज़ाइन डी यहाँ पर आपको इसकी देखने को मिल जाती है। तो फिर यहाँ पर आपको जो मैंने पहले भी आपको दिखाया वो भी आपको देखने को मिल जाती है। तो अब उसी वेबसाइट पर आया जाए। वेबसाइट पर आने के बाद दोस्तों आपने उसी वेबसाइट पर आया ना, इधर आप देख सकते हैं वेलकम टू मीरा डिसेंट्रलाइज्ड प्रोटोकॉल प्राइवेसी वाली एप्लीकेशन। बाय नाउ आप इधर पैन के हिसाब से आप इसको बाय कर सकते हैं। वाई मीरा जो आपको इधर दिया है, जो मैंने आपको पहले भी दिखा दिया आप यहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों अब नीचे आ जाए, नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको दिया रोड मैप। रोड मैप को आपको इसको फ्यूचर के बारे में बताया था कि फ्यूचर में क्या होगा। 2021 का ये जो गुजर गया वो यहाँ पर आपको दिया हुआ है। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते क्वेश्चन 1 प्रोजेक्ट इंसेप्शन, ब्रांडिंग नेम, टीम रिसर्च, वेबसाइट प्लानिंग। 2022 क्वेश्चन 1 वेबसाइट डेवलपमेंट, डिप्लॉइंग स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट, टेस्ट नेट स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट, रिटर्न एंड डबिंग, वाइट पर टोकन इकोनॉमिक्स, डिप्लॉइंग सोशल मीडिया अकाउंट्स। यहाँ पर आपको सारा कुछ रोड मैप में टोकन को मिल जाता है। यहाँ पर आपको इधर दिया हुआ है मीरा टेक्नोलॉजी, मीरा वॉलेट प्रोवाइड्स अ गुड एंड बेटर यूजर एक्सपीरियंस, प्रोवाइड्स अ न्यू टेक्नोलॉजी दैट कुड पोटेंशियली हैव a better security with its own platform given to its users. Coded smart contracts for every 6 seconds will change the contract address of the user। दोस्तों नीचे आने के बाद आपको दिया टोकन वेस्टिंग। यहाँ पर आप देख मीरा टोकन्स विल हैव वेस्टिंग शेड्यूल्स, इधर आपको दिया हुआ यहाँ पर आप देख सकते हैं। टीम एलोकेशन 12 months वेस्टिंग पीरियड, प्राइवेट सेल बायर्स 3 month वेस्टिंग पीरियड, पब्लिक प्री सेल इधर आपको दी हुई है 2 months वेस्टिंग पीरियड्स, पब्लिक लॉन्च नो वेस्टिंग पीरियड यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। स्ट्रक्चर एंड डिज़ाइन जो मैंने आपको इधर वाइट पेपर पर दिखाई थी मैंने, आप यहाँ पर दे सकते हैं। इस ट्रांजैक्शन हैज दिया स्टेटस सक्सेस और ब्लॉक नंबर दिया है। यहाँ पर आप टाइम स्टैम्प दिया हुआ है 3 minutes ago फ्रॉम एड्रेस देख सकते हैं। TXV 0.10% है। पर आप इसका एड्रेस भी दे सकते हैं। ओरिजिनल कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस जो है यहाँ पर आपने इसको कॉपी कर लेना है। यहाँ पर आपको इसका मेरा कोड फिल्टर यहाँ पर आप देख सकते हैं। एवरी 6 seconds द कोड चेंजेस एंड क्रिएट अ न्यू इनक्रिप्टेड क्रिप्टो एड्रेस। यहाँ पर आप BS स्कैन दे सकते हैं। अब यहाँ पर आप देख इसका BS स्कैन, दोस्तों BS स्कैन का एड्रेस दे सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको इसके BS स्कैन का एड्रेस देखने को मिल जाता है। दोस्तों अब नीचे आया, नीचे आने के बाद आपको दिया है टोकन इकोनॉमिक्स, टोकनॉमिक्स इधर आपको दिया है। प्राइवेट सेल 7% है, जो कि TBD है। प्री सेल 20% विया पिंक सेल और प्री सेल एंड टोकन क्रिएशन डेवलपमेंट 7%, स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बैक एंड एंड फ्रंटेड R&D एंड वेबसाइट UI UX मार्केटिंग 7%। दोस्तों मार्केटिंग 7% दी हुई है। दोस्तों यहाँ पर आप मार्केटिंग 7% दी हुई है, इकोसिस्टम 9% और लिक्विडिटी 20%, प्रोडक्ट 10%, एडवाइजरी 5% और टीम 15% दी हुई है। तो नीचे आने के बाद वही वाला इंटरफेस आपको दिया जो मैंने आपको पहले भी दिखाया था, फॉलो और बाय नाउ। अब मैं आपको इसको बाय करने का तरीका बताया था। आपने सिंपली ऊपर आ जाना, ऊपर आने के बाद फिर आपने बाय नाउ पर क्लिक कर देना। दोस्तों आपने सिंपली इस पर क्लिक कर देना। दोस्तों इधर आप देख सकते हैं कि आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस हो जाएगा। दोस्तों इधर आप कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा। आपने सबसे पहले इसको कनेक्ट वायर करना होगा। मेटामास्क वायर कनेक्टर साइड से आप इसको कनेक्ट वायर करना होगा। दोस्तों जो इसका कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस होगा वो आपको इधर मिल जाएगा।
आपको इधर टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, जहाँ से भी आप मांगना चाहें इसका कॉन्ट्रैक्ट है। तो फिर आपने इधर इस पर क्लिक करना, फिर आपने एड्रेस पेस्ट करना। पेस्ट करने के बाद फिर आपने इंपोर्ट पर क्लिक करना, फिर आई अंडरस्टैंड पर क्लिक करना, फिर आपने कनेक्ट वाइल करके फिर आपने अगर टोकन बाय करने जाते हो तो फिर आपके पास, अगर आप टोकन बाय करना चाहते हो तो फिर यहाँ पर आप इसकी वैल्यू आ जाएगी, तो फिर यहाँ पर आप इसको स्वैप कर सकोगे। दोस्तों अगर आपने इसको सेल करना चाहते हो तो फिर यहाँ पर आपको आसान सा तरीका है। तो आपने इसको सेल करना होगा तो फिर यहाँ पर आप एरो पर क्लिक करोगे, तो फिर यहाँ पर आप इधर एरो पर क्लिक करके यहाँ पर आप जौन सी भी इस पर जितने टोकन की बीएनबी खरीदना चाहते हो तो फिर यहाँ पर आपको इसकी वैल्यू आ जाएगी। दोस्तों अगर आप देख सकते, अगर आप ना यहाँ पर अगर आप जौन सी भी करेंसी पे इस पर सेल करना चाहते हैं तो फिर यहाँ पर आप कर सकते हैं। यहाँ पर आपको इसकी वैल्यू आ गई, यहाँ पर आप इसको स्वैप भी कर सकते हैं। लिक्विडिटी आप इधर लिक्विडिटी कर सकते हैं। दोस्तों मैंने आपको सारा को बता दिया। मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।